Hello everyone, good morning. I often get a lot of questions about why I choose MBA. We are currently living in a world where we are seeing stories of dropouts reaching amazing new heights. We have also seen that there are few founders went on Twitter, clearly wrote that they are just looking at skills. So you might often be having this confusion ki is time ki duniya mein, does it make sense investing time and money in a degree like MBA, right? Hamara WhatsApp link hamesha description mein hota hai, so we have also discussed about this in this particular about this question with lot of students. So I thought let's create a full video and answer about this burning question here. Let's understand why choose MBA. If we broadly divide, there are just two kind of aspirations in a student's mind or in everybody's mind like me and you. One aspiration talks about becoming a CEO like Mr. Sundar Pichai of Google or maybe Madam Indira Anui. We want to become CEO of the world's best companies. The second aspiration is about we want to create such companies. We want to become entrepreneurs और फाउंडर ऑफ सच बिग कंपनीज, राइट? आपकी कोई भी एस्पिरेशन अगर करियर वाइज है तो वो इन्हीं दो टर्म में ब्रॉडली डिवाइड होती है. लेट्स अंडरस्टैंड अबाउट द फर्स्ट पॉइंट फर्स्ट, व्हिच इज अबाउट बिकमिंग अ सीईओ ऑफ द वर्ल्ड्स बेस्ट कंपनी. आपने खुद भी देखा होगा, डिफरेंट प्रोफाइल पड़ी होगी अलग अलग टॉप सीईओज की. आपने खुद देखा होगा 80-90% सीईओज ऑफ सच कंपनीज आर एक्चुअली एमबीएस. एमबीए समटाइम्स फ्रॉम इंडियन कॉलेजेस, समटाइम्स फ्रॉम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज लाइक दैट, बिकॉज कंपनीज ऑल्सो प्रिफर वेल रेड पीपल बिकॉज दिस इज गोइंग टू इम्पैक्ट लॉट ऑफ lives around. ये बहुत ही high profile designations होती है and this is a business role, not like a tech role, not like a creative role. This is a business role. So understanding of business is very very important and MBA gives you an edge there. But MBA is not just becoming eligible for a CEO profile in future. This also help you in navigating your current domain. Let's say you currently have 5 years of work experience, 10 years of work experience, and you want to switch the career line. You want to switch from operations to finance, or maybe you are looking for something into marketing or teaching to industry like that. MBA degree always comes handy. आपको पता है कि अगर आपने इस तरीके से अपने करियर को नेविगेट किया, this becomes simplified. The recruiters are actually looking for MBA degree in your CV. If you have a gap year because of marriage, maybe exam preparation, then doing MBA will put you back in an environment where you can start connecting with people again. आपको पता है जब आप MBA में करते हैं, आप उस तरीके की पढ़ाई करना शुरू कर देते हैं, you start connecting with people like that, start building, rebuilding your career by getting the right kind of connect. So this also one of the advantage of getting an MBA. Iske alawa, MBA degree is not just going to elevate your professional persona, or I should say professional world. You know, people actually carry it with lot of pride in their personal life as well. Bahut sare log isko showcase karte hain social media profile pe. Aapko relatives ke samne aapke parents ko ek edge mil jata hai ki beta to MBA, beti to MBA. Marriage prospects ke samne bhi maine dekha hai people actually claim it proudly that you have a degree, respected degree like MBA. So ye sirf aapko professional world mein nahi, aapka confidence boost कर रहा है अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर भी. अब आपको याद होगा स्टार्टिंग में हमने दो एस्पिरेशंस की बात करी थी, एक अबाउट बिकमिंग अ सीईओ, सेकंड अबाउट हायरिंग अ सीईओ. आई एम जस्ट किडिंग, इट्स अबाउट बीइंग इनटू द एंटरप्रेन्योरशिप वर्ल्ड. सो लेट्स अंडरस्टैंड अबाउट द सेकंड एस्पिरेशन, व्हिच इज अबाउट क्रिएटिंग अ कंपनी ऑफ योर ओन. एंड डज एमबीए हेल्प यू इन दिस रूट एज वेल? आई वोंट से दैट यू कांट सक्सीड इन योर बिजनेस विदाउट गेटिंग एन एमबीए. हमारे सामने इतने सारे एग्जांपल्स हैं जिसमें हमने देखा है कि बहुत सारे लोगों के पास कोई बहुत ज्यादा स्कूल क्वालिफिकेशन नहीं होती, कई बार ड्रॉप आउट भी होते हैं, एंड दे हैव achieved good heights. एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने के लिए एमबीए करना बिल्कुल जरूरी नहीं है. आप मेरा खुद का एग्जांपल देखिए, मैं कोई एमबीए नहीं हूँ और फिर भी अब मुझे 12 साल हो गए हैं एंटरप्रेन्योरशिप में. तो इसका मतलब ये नहीं कि अगर एमबीए नहीं है तो आप सक्सेसफुली नहीं हो पाएंगे, बट अगर आपने हसलिंग का एक्सपीरियंस नहीं लिया ना, तो सक्सेसफुल होने के चांस मुश्किल है. अब दो तरीके से इसका हसलिंग आप देखते हैं, या तो यू हसल इन अ जॉब. आपने शार्क टैंक में देखा है कई बार लोगों को कि आपने यू नीड टू गो बैक, गेट सम हैंग ऑन हाउ द बिजनेस लुक्स लाइक फ्रॉम इनसाइड, गेट सम अंडरस्टैंडिंग अबाउट हाउ द बिजनेस वर्क्स व्हाइल वर्किंग फॉर इट, एंड देन कम बैक इन इन द एंटरप्रेन्योरशिप वर्ल्ड. तो एक तो हसलिंग होती है जब आप जॉब के अंदर ही हसल करते हैं, और दूसरी हसलिंग हमने देखी है जो ड्रॉपआउट्स के साथ हमने देखा है, या कई बार हमने देखा है कि दे हैव स्टार्टेड डूइंग लॉट ऑफ एक्सपेरिमेंट्स, लॉट ऑफ स्टार्टेड बिल्डिंग लॉट ऑफ कंपनीज फ्रॉम द वेरी यंग एज. जिसमें मुझे और ऐसे अभी जो क्लिक हो रहा है आपसे बात करते हुए, मिस्टर संदीप महेश्वरी क्लिक हो रहे हैं. उनके इंटरव्यू के टाइम पे भी हमने देखा है कई बार उन्होंने बताया कि कैसे उनकी हसलिंग पढ़ाई के साथ नहीं, बट उनकी हसलिंग साथ के साथ उन्होंने अलग अलग तरीके के एक्सपेरिमेंटेशन किए जिससे उनको वो हसलिंग एक्सपीरियंस मिला. तो हसलिंग एक्सपीरियंस जरूरी है टू एक्चुअली गेट सक्सीड इन द एंटरप्रेन्योरशिप वर्ल्ड. इट
इज योर चॉइस वेदर यू चूज द रूट नंबर वन और रूट नंबर टू. और रूट नंबर वन जब आप लेते हैं जो कि जॉब में हासिल करने के लिए, तो जैसे हमने पहले ही डिस्कस किया है, जॉब के लिए अगर आप मेजर बिजनेस रोल्स के अंदर देख रहे हैं अपनी प्रोफाइल, सो रिक्रूटर्स आर एक्चुअली लुकिंग फॉर MBA डिग्री इन योर प्रोफाइल. सो टू कंक्लूड, आई वॉन्ट कीप MBA एक्सपीरियंस अबव देन हसलिंग एक्सपीरियंस, बट टू गेट दैट हसलिंग एक्सपीरियंस इट इज ऑलवेज रिकमेंडेड टू गेट एन डिग्री लाइक MBA. सो नाउ यू माइट ऑल्सो बी कंफ्यूज विच डिग्री इज मेंट फॉर यू, वेदर आई शुड एनरोल फॉर अ रेगुलर MBA और ऑनलाइन MBA इज एज गुड एज इट और डिस्टेंस MBA और विच इज द बेस्ट वन. सो आई एम गोइंग टू लिंक कपल ऑफ वीडियोज इन द एंड स्क्रीन एज वेल एज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स विच विल क्लियरली टेल यू एंड हेल्प यू अंडरस्टैंड विच इज द बेस्ट फिट फॉर यू एंड विच डिग्री इज मेंट फॉर यू. एज ऑलवेज व्हाट्सएप लिंक इज ऑलवेज अवेलेबल इन द डिस्क्रिप्शन. मी और माई टीम विल कनेक्ट विद यू टू अंडरस्टैंड योर क्वेरी फर्दर. यू कैन सिंपली राइट एडमिशन काउंसलिंग ऑन द व्हाट्सएप विच इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. वील बी देयर टू हेल्प यू. थैंक यू सो मच. हैव अ गुड डे. बाय बाय.